1, 2, 3, start. Hi guys. 1, 2, 3, start. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. To those who are new here, hi, my name is Samiksha Dogra, My name is Amit Rashtra, and today we are in a wildlife center. and today we are at Himalayan Nature Park, which is situated at Kufri. सो फाइनली ये रहा हमारा हिमालयन नेचर पार्क और अब हम इसके अंदर जाएंगे। आप यहाँ पे गाड़ी में भी आ सकते हैं और गाड़ी की आपको पेड पार्किंग करनी पड़ेगी। तो अब हम इसके अंदर चलते हैं एंड आई एम वेरी एक्साइटेड। लेट्स गो। इस नेचर पार्क में एंटर करने के लिए आपको टिकट खरीदनी पड़ेगी, जो कि 50 रुपए की है। यहाँ से एंट्रेंस है इस नेचर पार्क की। यहाँ पे एक छोटी सी आर्ट गैलरी है जिसमें दिखाया गया है कि इस नेचर पार्क के अंदर कौन कौन से एनिमल्स हैं। यहाँ का जो मेन अट्रैक्शन है वो है स्नो लेपर्ड और ब्राउन बेयर। If you want to contribute to this nature park, simply just purchase a product from here. ये है हिमालयन घोरल और ये कुछ ऐसे दिखते हैं। ये बहुत दूर से तो इसीलिए हम इनको परफेक्टली शॉट नहीं कर पाए और ये फेंसिंग की वजह से भी ये ज़्यादा अच्छे नहीं दिख रहे। पर अब बने रही आगे, हमने और भी अच्छे एनिमल्स लिए हुए। एंड फाइनली आई वाज एबल टू कैप्चर देम। लुक एट देम, हाउ ब्यूटीफुल दे आर। ये बहुत प्यारे थे वैसे। और वो भाई साहब तो बड़े ही स्वैग के साथ खा रहे थे और इनको तो कुछ लेना देना ही नहीं था। एक और जानवर था यहाँ पे जिसे खुलेआम छोड़ दिया गया था। वो ऐसी सांड की तरह इधर उधर घूम रहा था। अब हम चलते हैं आगे। बहुत सुंदर है ऐसे चलने के लिए यहाँ पे। अच्छा। और ये है ब्राउन बेयर। इसको दुनिया से कोई उम्मीद नहीं है अब, एंड लाइफ हो तो इस जैसी हो, मतलब देखो इसे, मतलब इतना प्यारा है ये, लिटरली एक बड़ा सा टेडी बेयर।
और ये बियर ऐसे फैले हुए थे एक के ऊपर एक, मेरा मन कर रहा था इनको देख के कि मैं भी सूझ जाऊँ, बहुत आलस आ रहा था। Straight to the wow, what a bridge! मेरे को नहीं था पता ये ब्रिज है यहाँ पे। वाह! एक छोटा सा घर हमको ऐसे मिल गया था, इसमें पक्का बर्ड्स रहती होगी, तो ये बहुत प्यारा था तो मैंने शूट कर लिया। Thank you guys for watching. That's it for the today's vlog. I hope you guys enjoyed a lot, and also if you want to follow us on Instagram, I have put in the link in the description box below. You can go and follow us, or you can